क्या समुद्र के अंदर भी झरना होता है? गुड जॉब। समुद्र के अंदर झरना ये कैसा हो सकता है? जी हाँ, लेकिन यह वैसा झरना नहीं है जैसा पेड़ों में होता है। मॉरिशस के पास दिखाई देने वाला अंडर वाटर वाटरफॉल क्या बकर असल में एक ऑप्टिकल इल्यूजन है। समुद्र की रेत और तल की बनावट जैसी दिखती है, जैसे पानी नीचे गिर रहा हो। यानी समुद्र के अंदर सच में पानी नीचे नहीं गिर रहा, बल्कि हमारी आंखें हमें धोखा दे रही है। प्रकृति कभी कभी सबसे बड़ी VFX आर्टिस्ट बन जाती है। ऐसे ही रियल साइंस प्रैक्टिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक जरूर से करें।